फुर्सत के रात दिन दिल ढूंढता है फिर वही। फुर्सत के रात दिन बैठे रहे तसव्वुरे जाना किए हुए। दिल ढूंढता है ओ दिल ढूंढता है फिर वही। फुर्सत के रात दिन दिल ढूंढता है फिर वही। जाड़ों की नरम धूप और आंगन में लेट कर। जाड़ों की नरम धूप और आंगन में लेट कर आंखों पे खींच कर तेरे दामन के साए को। आंखों पे खींच कर तेरे दामन के साए को। आंधे पड़े रहे कभी करवट लिए हुए। दिल ढूंढता है ओ दिल ढूंढता है फिर वही। फुर्सत के रात दिन दिल ढूंढता है फिर वही। या गर्मियों की रात जो पुरबाई चले। गर्मियों की रात जो पुरबाई चले। ठंडी सफेद चादरों पे जागे देर तक। ठंडी सफेद चादरों पे जागे देर तक। तारों को देखते रहे छत पर पड़े हुए। दिल ढूंढता है ओ दिल ढूंढता है फिर वही। फुर्सत के रात दिन दिल ढूंढता है फिर वही। बर्फीली सर्दियों में किसी भी पहाड़ पर। बर्फीली सर्दियों में किसी भी पहाड़ पर। वादी में गूंजती हुई खामोशियां सुने। वादी में गूंजती हुई खामोशियां सुने। आंखों में भीगे भीग से लम्हे लिए हुए। दिल ढूंढता है ओ दिल ढूंढता है फिर वही। फुर्सत के रात दिन बैठे रहे तसव्वुरे जाना किए हुए। दिल ढूंढता है फिर वही। थैंक यू। Oh, थैंक यू good. सो मच। It was really करो amazing, Padma. I mean, oh my goodness, the voice you have, it's really good. That those small, small murkia you were taking, no, oh my goodness, it was थैंक यू tremendous, fantastic singing. थैंक यू। ग्लैड यू लाइक इट। इट्स ये मेरा बहुत ही फेवरेट गाना है। मोर सो बिकॉज इसके जो सिनेरियोज हैं इट्स वेरी यू नो पिक्चरेस्क। बहुत ही आंखों के सामने सीन्स दिखते हैं। सो आई लाइक सिंगिंग दिस सॉन्ग। दैट्स वन रीजन। थैंक यू। ग्लैड यू लाइक इट। पर ना डज इट हैव अ फीमेल वर्जन? लाइक आई हैव हर्ड ऑफ भूपेंद्र का तो सुना है, ये फीमेल वर्जन है इसमें? दिस इज एक्चुअली अ डुएट जो मैंने गाया। उसमें फीमेल वर्जन ही ज्यादा है
भूपिंदर का थोड़ा सा है, थोड़ा थोड़ा बीच बीच में मुखड़ा मुखड़ा. सो दिस वर्जन इज अ फीमेल वर्जन. मेल ओके. वर्जन है जो स्लोअर वर्जन है, जो भूपिंदर का ही है सिर्फ. अच्छा, मुझे आई डोंट नो. बैकग्राउंड इट गोज लाइक दिस. दिल ढूंढता है फिर हाँ जी, फुर्सत के रात दिन. दैट इज अ मेल वर्जन. दिस इज अ फीमेल वर्जन. इट इज सच ए डिफिकल्ट सॉन्ग. यू आर सिंगिंग इट सो एफर्टलेसली, लग ही नहीं रहा था. मतलब एब्सोल्युटली. मेरे दिमाग में एक्चुअली अभी बहुत टाइम से सुना नहीं, तो मेरे दिमाग में सिर्फ भूपेंद्र का गाना था, कि मैंने कहा ये गाना इतना टफ होता था. शी इज सिंगिंग इट सो एफर्टलेसली स्लो. बहुत बहुत अच्छा. लेसर, थोड़ा लेसर नोन वर्जन है. ज्यादातर भूपिंदर का वर्जन इज मोर हाँ, वही पॉपुलर. वाला गाना ज्यादा सुनते हैं लोग, दूसरा वाला. करेक्ट. टू गुड पाना, वेलकम बैक. थैंक यू. ओके गीतिका. थैंक यू. या सर, यू यूज द राइट वर्ड, एफर्टलेसली. आई थिंक योर लाइव सिंगिंग इज सो मेस्मराइजिंग. आई वॉज कम्प्लीटली लॉस्ट इन योर वॉइस एंड द वे यू एफर्टलेसली नेविगेटेड थ्रू डिफरेंट टोन्स सीमलेसली, यू नो, ट्रांजिशनिंग बिटवीन द हाईज एंड लोज. इट वॉज इम्पेकेबल. लाइक आई डोंट नो, एंड द वे यू कैप्चर्ड मी एंड आई एम श्योर एवरीबडी इन द ऑडियंस. Yeah, just created a truly immersive experience. Thank you for giving this experience. Oh my God, such a beautiful voice you have, Perna. So lovely to hear you. Such a delight to the ears. Thank you. थैंक यू गीतिका. थैंक यू सो मच. रियली नील अप्रिशिएट. नीलू जी, प्रणाम. आज के सेशन की जो मुझे एक्साइटमेंट थी वो ये थी कि आपसे मुलाकात होगी. सुबह से मैं सोच रही थी कि आज तो प्रणा जरूर आएंगी. और जी एज यूजुअल आपने इतना डिफिकल्ट सॉन्ग, जैसे कि राजेश जी ने कहा, इतना एफर्टलेसली गाया. मुझे लगता है कि आप ओल्ड सॉन्ग्स काफी समय से प्रैक्टिस कर रहे हैं. इतना लंबा सॉन्ग था और इतना मेस्मराइजिंग था. बहुत सुंदर आवाज आपकी लग रही थी. बहुत अच्छा लगा. थैंक यू नीली मैम. सेम हियर. मुझे भी बहुत ही अच्छा लगा. बहुत दिनों बाद आपसे अगेन पैशन वाले पे आई मेट यू. मेरी गलती है, आपकी नहीं. एंड आई एम ऑल्सो वेटिंग वेरी एक्साइटेड आई एम टू हियर यू परफॉर्म. बहुत ज्यादा दिन हो गए आपको लाइव सुने हुए. सो थैंक यू अगेन फॉर ज्वाइनिंग एंड थैंक यू फॉर द काइंड वर्ड्स एज वेल. थैंक यू. कंचन. Just one, the lyrics itself and your voice, the combination of both, it was giving me goosebumps that I was in that trance, that we all want that free time, but to hear it from you in your voice, and your voice is your own khanak, you understand khanak, that you don't need any background music. So it was giving that khanak along, not just the voice. Thank you. Awesome. Thank you for singing that, Thank you really. so much, Kanchan. Good to see you again. Thank you. Same here. अच्छा पर्ना, यस्टरडे आई रेड वन ऑफ योर ब्लॉग्स. आई हाँ थिंक इट जी जी वाज एग्जैक्टली सिमिलर ऑफ टू दिस सॉन्ग. इट वाज एन तभी एक्सटेंशन मिली ऑफ दिस हो. सॉन्ग. या यू राइट जी. पर ओके रजत. रजत जी सुपर ऑसम. हेलो. हाँ, हाँ, यस, तुम्हारी एम आई आवाज ऑडिबल? साउंड तो आपकी म्यूट आवाज करी कैसे आ आ रही रही है. है? म्यूट यू करी आ वर रही है. म्यूटेड. नहीं, आ रही है, आ रही है. आई वॉज सेइंग प्रणजी इट वॉज सुपर ऑसम, नीडलेस टू से कि बहुत अच्छा था. अच्छा आई वॉज जस्ट वंडरिंग, आई मीन आई हैव हर्ड यू बिफोर, आई वॉज जस्ट मतलब आई हैव हर्ड यू नेचुरल वॉइस, बट डिड यू ट्राई सम वॉइस मॉड्यूलेशन फॉर दिस? दिस वन नहीं, हाँ जी. वैसे ही जैसे ओके मैं मे बी. नहीं, सो आई नहीं. जस्ट फेल्ट कि मतलब बिल्कुल ऐसे बिल्कुल मक्खन की तरह आवाज आ रही थी ना आपकी, वही मैंने आई कहा कि मतलब. डोंट नो, सेम ही है. आई थिंक बहुत दिनों से गाया नहीं. इनफैक्ट मुझे तो लग रहा था कि शायद पता नहीं बीच में हो जाए, नहीं बट नहीं वो नहीं सब नहीं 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 हुआ. नो नो, ऐसा ऐसा कुछ नहीं. मैम सुपर ऑसम, इट्स वेरी बिन वेल वेरी सेड. लॉन्ग, थैंक मैंने यू. ऐसे गाया नहीं, काफी टाइम से मैंने नहीं गाया. सो बट थैंक यू सो मच फॉर गिविंग ऑल ऑफ यू. थैंक यू मैम. थैंक यू. थैंक यू बर्ना. थैंक यू सर.